पेट्रोल मूल्य में वृद्धि को लेकर आहूति विपक्ष दलों ने बंद की पूर्व संध्या पर बंद के समर्थन में लातेहार में मशाल जुलूस निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में जेवीएम, जेएमएम, सीपीआई, आरजेडी, सीपीआईएम नेता कार्यकर्ता, स्थानीय पैसेंजर, समाज भवन और परिसर में मशाल जुलूस निकाला गया। साथ ही नारेबाजी करके सरकार की नीतियों का विरोध भी किया गया और मौजूद लोगों ने मोदी सरकार के विरुद्ध जमकर नारेबाजी भी की। आसमान छूटा वृद्धि हुआ है शाम में, उसी के विरोध में हम लोग बंदी रखे हैं। ये बंदी पूरे भारत में है। पूरे अब विपक्षी पार्टियों का कैसा सहयोग रहा है कांग्रेस में? सभी जगह अच्छा रहा है, सभी मिलजुल करके साथ दे रहे हैं। किसानों को काफी परेशानी हो रही है, उन्हें पंप सेट महंगा हो गया है, उनके ट्रैक्टर महंगा हो गया है और अब तक भट्टी तेल भी महंगा हो गया है। उन्हें जोधपुर के लिए, पटवन के लिए काफी परेशानी हो रही है और हम लोग महंगाई के खिलाफ, पेट्रोल डीजल में मूल्य वृद्धि के खिलाफ, गैस में जो दाम बढ़ गया है उसके खिलाफ हम लोग लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं, बंद कर रहे हैं और आज हम लोग मशाल जुलूस निकाले हैं। इसके बाद भी सरकार नहीं चेतती है तो हम लोग कल भारत बंद करेंगे और इसके बाद भी लगातार हम लोग